तो फ्रेंड हम लोग का पास है क्या होंडा की देखें सीबी ट्यूबर। हाँ, तो यूनिकॉर्न ट्यूबर ये सेमी होता है इंजन। तो इसमें देखिए साउंड कैसा आता है, मारते इस तरह से। हाँ, साउंड तो सुनाई दिया। हाईवे में गाड़ी बहुत कम है, इसमें साउंड क्लियर मिलेगा। बहुत सारा गाड़ी चल रहा है हाईवे में अभी। इसका इंजन से साउंड बहुत खराब आवाज आता है। देखिए फिर से स्टार्ट करते हैं, इसका साउंड मर्जी का नहीं। तो फिर इसको हम लोग अंदर ले लेते हैं, ठीक है ना। अंदर लेकर फटाफट से खुलता है, खुल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो गया। तो हम लोग को नहीं करते, सिर्फ पिस्टन बदल देंगे, भाल बदल देंगे। आप थोड़ा बहुत है बॉडी का काम, ठोकर वोकर का काम करना पड़ेगा। तो फटाफट से अंदर लेकर हम लोग खुलते हैं, ठीक है ना। तो फिर तो हम लोग अंदर लेके आए। अभी फटाफट से हम लोग सीट पैनल टैंक को खोल लेते। टैंक तो खुलना ही पड़ेगा, तो हीरो गेले मार छुपाने है। थोड़ा सा टैंक खोल के हम लोग हेड ब्लॉक खोलते हैं। ब्लॉक निकालने का बाद ही चलेगा। हो सकता है पिस्टन पिन जो है फ्लेन गजल पिन अगर जाम हो गया कनेक्टिंग का साथ तो दिक्कत होगा। वो सस्ता में बनाना पड़ेगा। जिनका बाइक है बोला सस्ता में बना दो, तो हम बोले ठीक है हम कोशिश करेंगे। अगर पिस्टन निकाल लिया तो सस्ता में हो जाएगा। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं। तो फिर हम चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साइड में बेल आइकन घंटे मिलेगा, उसको प्रेस करें, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालो चैनल में आपका नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचते रहे करें। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं, ठीक है ना। तो फिर सीट भी खुल ले, साइड पे भी टैंक का भी नाट खुल ले, पेट्रोल पंप भी खुल लेते, खुल ले। चलो भाई निकल जाओ, निकल गया। अभी टैंक को भी निकाल देते, तो साइड में लगा देते, बाकी हम लोग साइड कर लेंगे। और खुल गया देखे। तो फिर फटाफट से हेड का 10 नंबर दोनों नाट खुल लेते। फिर टाइमिंग चल के स्टॉप पे उसका पी करके हेड ब्लॉक स्टेप खुल के फटाफट से हेड ब्लॉक भी निकाल लेते, ठीक है ना। फिर तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहे। फटाफट से हम लोग खुलते, तो फटाफट से खुलते। तो फिर देखे ऑयल बिल्कुल था ही नहीं, केएम भी घींच चुका है। देखे क्या हालत कर दिया। तो इंजन में ऑयल रखना चाहिए ना, सिर्फ चलाने से थोड़े ना होगा। देखिए ऑयल तो है ही नहीं इंजन में, तो कैसा क्या होगा। देखिए ऑयल रखना चाहिए ना, बर्बाद कर दिया गाड़ी को। बोलता है धुआं बहुत मारा था 2 दिन, तो धुआं बहुत मारा था, ऑयल था इसलिए ऑयल खत्म हो गया। तो खुलते फटाफट से। तो फिर हम लोग सब स्टेट खोल दे, ठीक है ना। अभी हम लोग हेड को निकालते, यहाँ पे टाइमिंग चेन में बांध दे, निकल जाओ। देखिए केम सब लोग को निकाल ले, निकल गया भाई। टाइमिंग चेन इधर आ गया। तो हेड का हालत, तो हम लोग अभी सिलेंडर को निकालते हैं, ठीक है ना। देखा इतना ना हिलता है तो पिस्टन देखे। हाँ, तो फिर देखे कैसा हिलता है, कितना हिलता है, तो आवाज तो करेगा। तो फटाफट से हम लोग निकाल लेते हैं इसको। निकालते हैं सिलेंडर को और टाइमिंग चेन रह जाओ नीचे में। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ गया सिलेंडर। चलो भाई सिलेंडर जाओ। तो फिर तो पिस्टन का गजल पिन को निकाल लेते फटाफट से, ठीक है ना। तो फिर इधर से पिस्टन पिन का लॉक को निकाल लिया, दिखा देता ना लॉक। तो फिर देखिए लॉक निकाल दे आप इधर से। आ गया। तो फिर काइनेटिक जो है साइड पे ले, जैसा सीधा खड़ा ढक नहीं है, तो बिल्कुल सही है, काइनेटिक सही है। तो देखिए हम लोग का यहाँ पे पिस्टन सीज हो चुका है पूरा, देखा जाता ना सीज हो गया। तो फिर हम कोशिश करते हैं दिखाने के लिए। देखिए इसका ऐसा गया, ठीक है ना। तो हम लोग डालेंगे इसमें पिस्टन। इसमें हम लोग डालेंगे ये बोरिंग करके न्यू पिस्टन डाल देंगे। आज तो जो फिर है ना 2 भाल्व डाल देंगे, ठीक है ना। और इसमें और एक प्रॉब्लम हो गया। फिर हम देखिए
तो यहाँ पे कैम देखिए घिस चुका है कैम, ठीक है ना। तो फ्रेंड देखिए ये जो है देखिए घूमना चाहिए गुल्ली, ठीक है ना। बेरिंग सिस्टम है, ये घूमता है, ये नहीं घूमता है। ये रॉकर हम लोग को बदलना पड़ेगा, नहीं तो साउंड ही नहीं बनेगा और टिक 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 करते रहेगा। ये इधर से भी आता था टिक टिक, देखिए यहाँ पे रॉकर सीज हो गया और इधर पिस्टन भी सीज हो गया, ठीक है ना फ्रेंड। तो पिस्टन डालना पड़ेगा, ये रॉकर भी डालना पड़ेगा। तो ये सब हम लोग डाल देंगे तो साउंड बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फ्रेंड चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो हम लोग फटाफट से सब साफ कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए भाल्व का हालत देखिए, देखिए भाल्व का हालत, ऑयल जम गया इधर से इधर साइड पे लेके। तो फ्रेंड गाइड बिल्कुल सही है, गाइड में प्रॉब्लम नहीं है इसमें। हम लोग ले जाएंगे इसको, देखिए ये पिस्टन हो गया, ये सिलेंडर हो गया। ये सिलेंडर काटिंग करके ओवर साइज पिस्टन डालना पड़ेगा, ठीक है ना। ये हो गया सिलेंडर, राजा भाई इधर कोई दिक्कत नहीं राजा। तो ये हो गया भाल्व फ्रेंड, दोनों भाल्व न्यू डालना पड़ेगा। इसमें कचरा भी आ गया, इसमें दाग भी आ गया, सीज हो गया। तो अगर ये भाल्व हम चलाएंगे तो कुछ दिन बाद फिर से ऑयल चटना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इसका जगह भाल्व से ऑयल लीकेज होगा। तो वाइट स्मोक मारते रहेगा, पिस्टन नया लगाने से भी काम नहीं चलेगा। भाल्व गाइड भी जरूरी है, ठीक है ना। ये गाइड बिल्कुल सही लगता है, तो भाल्व हम लोग को डालना पड़ेगा। दोनों भाल्व डाल देगा, मतलब हेड का काम होगा फिर सिलेंडर का काम होगा, और जो थोड़ा बहुत है बॉडी का काम भी होगा। देखिए दोनों का ऑयल सेल लीकेज होगा, दोनों का ऑयल सेल लगेगा, ऑयल लगा और बोला डिस्पर भी लगा, बॉडी का काम होगा। तो जिनका बाइक उन्होंने बोला सस्ता में कर देना, हमने ठीक है कर देंगे। फिर भी बहुत आदमी जो कितना खर्चा होगा, तो फिर हम बता दें 3000 के आसपास खर्चा होगा। दोनों ऑयल सेल लगेगा, शॉकर ऑयल लगेगा, डिस्पर लगेगा और इधर भी खर्चा होगा। तो बोलेगा बहुत आदमी बोलेगा मजदूरी कितना, तो फिर ओनली 700 रुपया मजदूरी लेंगे, 700 700 रुपया हम मजदूरी लेंगे 150 से। तो फटाफट से हम लोग ये सब ले जाते हैं किसानगंज, ठीक है ना। फिर किसानगंज लेके लेद में जाना होगा, लेद का काम है। तो फिर अगर टाइम मिलेगा तो फिटिंग का भी वीडियो बना देंगे, हम कोशिश करेंगे। हम लोग का पास रनिंग काम भी फिलहाल आ चुका है सर्विस, तो टाइम लगेगा, ठीक है ना। करीब 1 घंटा का काम है मेरा। इधर सर्विस भी कंप्लीट करेंगे, तब फिर जाएंगे हम किसानगंज ये लेद में कटिंग करने के लिए, ठीक है ना फ्रेंड। तो फिर चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।